कभी कभी इंटरनेट पर कुछ ऐसी लिखावटें मिल जाती हैं जिन्हें देखकर आपको लगता है कि यार ये तो मेरी कहानी है। हेलो हाय, मेरा नाम पंकज जीना है। तो पिछले कुछ दिनों पहले मुझे एक मैसेज आया था, ये देहरादून की राइटर हैं दुर्गा रावत, उनकी लिखावट मुझे किसी ने भेजी थी, तो लगा इसे आपके साथ साझा करता हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं ये कहानी आपकी और मेरी है। तो ये लिखती हैं, ऐसा लगता है मुद्दत हुई खुद से मुलाकात हुए, ऊंचे पहाड़ और चीड़ देवदार से बात हुए, एक अरसा बीत गया मेरे पहाड़ तेरी मिट्टी को छुए हुए। मुझे याद है गांव से ये कहकर निकला था कि क्या रखा है माँ तेरे इस पहाड़ में, उबड़ खाबड़ रास्तों में, इस पत्थर के पुराने मकान में। मैं बस शहर की तरफ ऐसे खिंचा आया जैसे चुंबक की तरफ लोहा खिंचा जाए। सपनों में जीना था या झूठे सपनों को जीना था, आज भी समझ नहीं पाया। शायद उड़ना था आधुनिकता की उड़ान में। सुना था शहर सबको अपना लेते हैं, मगर ये नहीं सुना था कि शहर सपने भी चुरा लेते हैं। एक नई पहचान बनाने निकला था, मगर देखा यहां भीड़ बहुत है, इंसान ही गुम है। मेरे पहाड़, मैं तुझसे मीलों दूर तो निकल आया मगर एक दिन भी भूल नहीं पाया। तेरे हरे भरे जंगल और घास के मैदान, साए साए कर तुझसे बहती वो हवा, नहीं भूल पाया मैं। ऊंचे पेड़ों पर लाल मोती से लगे वो रसीले काफल, सुर्ख लाल किलमोड़ी का रंग और वो नारंगी पीले हिसालू का स्वाद, अखरोट के छिलकों का वो रंग बहुत अच्छी तरह से याद है मुझे। जो हाथों पर चढ़ जाता था तो तब बड़ी चिढ़ होती थी मुझे, आज कई बार हथेली देखता हूं, हर बार बरसात के बाद तेरी मिट्टी की सौंधी खुशबू अब ख्यालों में महसूस करता हूं। कुछ नहीं भूला, बुरांस, फ्योली का खिलना, बर्फ की सफेद चादर लपेटे तेरा चांदी सा चमकना, कहीं दूर किसी ग्वाले का गाय बकरियों को आवाज देना, और कभी अपनी ही धुन में उसका वो मुरली बजाना, हर चार कदम पर गधेरे और धारों का मिलना, पहाड़ की तलहटी पर पत्थरों से बना मेरा छोटा सा घर, घर के चूल्हे का वो स्वाद, झुंगर मडुआ गहद बड़ी भात, सब कुछ था वरदान सा पाया, शहर की भूल भुलैया में कितना कुछ गवाया। कहा था माने मुझसे कि हम पहाड़ी हैं, हम पहाड़ को भले ही छोड़ दें मगर ये पहाड़ हमें कभी छोड़ नहीं सकते। सच कहा था मेरे पहाड़, तूने मुझे कभी नहीं छोड़ा। आपको ये लिखावट पसंद आई है तो इसे अपनों के साथ जरूर से शेयर करिए, और अगर उत्तराखंड में रहते हैं तो बड़े खुशनसीब हैं, लेकिन पहाड़ से दूर हैं, पहाड़ की याद आती है तो अब यादों में ही सही, लेकिन पहाड़ को जिंदा रखिए अपने अंदर। जय पहाड़, जय उत्तराखंड।